नमस्कार साथियों, आपके अपने चैनल आरोग्यम विद्या पर आपका हार्दिक स्वागत है। तो साथियों, आज की वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसे आयुर्वेदिक नुस्खे के बारे में जिसे काढ़े के रूप में लिया जाता है, अपना अनुभव शेयर करने जा रहा हूँ। दोस्तों, ये न सिर्फ एक शक्तिशाली रक्षा कवच के रूप में काम करता है, बल्कि अनेक रोगों जैसे खांसी, जुकाम, साइनस, श्वास रोग, रक्त विकार में भी लाभदायक है। ये मेरा स्वयं का प्रयोग किया गया नुस्खा है। तो आइए जानते हैं इस काढ़े को बनाने के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता होती है। दोस्तों, ये सभी चीज़ें आपके घर में ही उपलब्ध होती हैं, इसीलिए आसानी से आप इसे झट से बनाकर इसका लाभ उठा सकते हैं। इसे बनाने के लिए हम लेंगे आधा नींबू, 2 ग्राम दालचीनी पाउडर, 1 ग्राम हल्दी, 2 कुटी हुई लौंग, 2 चम्मच शहद, 2 ग्राम अदरक। जो शुगर के मरीज हैं, कृपया वो शहद का प्रयोग ना करें। साथियों, 1.5 कप पानी में बताई गई मात्रा अनुसार सभी चीज़ों को, शहद को छोड़कर 3 से 4 उबाल आने तक इंतज़ार करें। वह उसके बाद इसे कप में छान कर निकाल लें। पीने लायक होने पर ही इसमें 2 चम्मच शहद मिलाकर इसका सेवन करें। साथियों, इसे सुबह खाली पेट लें व 1 घंटे तक कुछ न खाएं, ताकि ये अच्छी तरह से काम करता रहे। व रात में सोने से पहले इसका सेवन करें। ये जानना अति आवश्यक है कि ये कैसे काम करता है और ये कैसे इतनी बीमारियों में लाभकारी सिद्ध होता है। इस काढ़े में हमने जिन चीज़ों का प्रयोग किया है, वो सभी रोगाणुनाशक व शरीर को पोषण प्रदान करने वाली हैं। ये सभी चीज़ें संक्रामक रोगों के विरुद्ध कार्य करके शरीर को उत्तम स्वास्थ्य प्रदान करती हैं। साथियों, 1-2 बातों का यहाँ विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता है। वो ये हैं कि इस काढ़े का प्रयोग वर्षा ऋतु व सर्दी में ही करें। छोटे बच्चों व गर्भवती महिलाओं को इसका सेवन न करवाएं। मुझे आशा है आज की वीडियो से उपलब्ध करवाई गई जानकारी आपके लिए अवश्य ही लाभकारी सिद्ध होगी। आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में और महत्वपूर्ण जानकारियों के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।